शेट्टी समाजाने व्यवसाय क्रीडा व सामाजिक उपक्रमांच्या समाजाशी जोडण्याचे काम केले के के असे प्रतिपादन राज्याचे उच्च व तंत्र शिक्षण मंत्री चंद्रकांत पाटील यांनी नुकतेच व्यक्त केले पुणे बंट संघाच्या सुवर्णोत्सवी वर्षानिमित्त पुणे बंट संघाचे अध्यक्ष संतोष शेट्टी यांच्या पुढाकार बालेवाडी क्रीडा संकुलात आंतरराष्ट्रीय बंड्स क्रीडा महोत्सवाचे आयोजन केले होते या क्रीडा मेळाव्याचा समारोप पाटील यांच्या उपस्थितीत झाला त्यावेळी ते, ते बोलत होते यावेळी पुणे संघाचे संतोष शेट्टी वाय चंद्रा शेट्टी पिंपरी चिंचवडचे अध्यक्ष राकेश शेट्टी दिनेश शेट्टी नारायण हेगडे सुधाकर शेट्टी अजित हेगडे संयुक्त अरब अमिराती युएई बंड संघाचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष प्रवीण शेट्टी आदी मान्यवर उपस्थित होते पटना कबड्डी संघाचा खेळाडू व तरुण कबड्डीपटू प्रशांत राय जया शेट्टी व छाया शेट्टी या मालाशेखर शेट्टी व बाळकृष्ण शेट्टी यांचा विशेष सन्मान करण्यात आला या स्पर्धेत देश परदेशातील समाजाच्या संघांनी सहभाग घेतला कबड्डी थ्रोबॉल अशा खेळांमध्ये सर्वांनी सहभाग नोंदवला पाटील म्हणाले की आपल्या व्यवसायास पूर्ण वेळ देताना खेळासाठी बंट संघाचे सदस्य कसा वेळ देतात हा माझ्या पडलेला प्रश्न आहे महाराष्ट्र कर्नाटक या राज्यांसह देशाच्या वेगवेगळ्या भागातील तसेच इतर देशातील बंड संघाचे सदस्य यांनी पुढाकार घेतल्यामुळे हा क्रीडा महोत्सव पार आहे त्यांचे उत्साही व्यक्तिमत्व आपल्या तरुणाईला प्रेरणा देण्याचे काम करते पाच वर्षांपूर्वी बंड समाजाने पुण्यात बंटारा भवन बांधले त्याचा केवळ बंड समाजालाच नव्हे तर इतर समाजालाही चांगला फायदा होऊ लागला आहे समाज बांधवांसाठी बिनव्याजी कर्जाची सोय त्यांनी उपलब्ध करून देत एकमेकांना मदतीचा हात दिला आहे संतोष शेट्टी म्हणाले की भारतासह विविध देशात बंड समाज उद्योग व्यवसायाच्या निमित्ताने विखुरलेला आहे पुणे बंड संघाच्या सुवर्ण महोत्सवी वर्षानिमित्त आयोजित क्रीडा महोत्सवाद्वारे या विखुरलेल्या सगळ्या बंड संघाच्या सदस्यांना एकत्र आणण्याचे काम आमच्यातर्फे करण्यात आले बंट समाज संघ की ओर से यह दो दिन की तो दो दिन की दो दिन से चल रहा है यह जो अलग अलग खेलों की स्पर्धा चल रही है वो देखकर मुझे आश्चर्य हुआ कि पूरे दिन बिजनेस में बीमा लगाते हैं तो इस प्रकार से खेलने का खेलने की प्रैक्टिस करने का समय कब तो मिलता है नहीं नहीं तो सारे पूरे महाराष्ट्र से कर्नाटक से बंट समाज के खिलाड़ी अपने अपने संघ बनाकर आए मैं आ, सारे आ, से बंट समाज संघाच्या वतीने बंट समाज संघाच्या वतीने महाराष्ट्र आणि कर्नाटकातल्या बंट समाजाचे वेगवेगळ्या खेळाचे संघ तयार करून त्याच्या स्पर्धांचं आयोजन केलं आहे हे खरं म्हणजे खूप आनंद देणार आहे बंट समाज म्हणजे शेट्टी समाज हा प्रामुख्याने हॉटेल इंडस्ट्रीसाठी प्रसिद्ध आहे हॉटेल इंडस्ट्री ही सकाळी सहाला सुरू होते रात्री एकला बंद होते त्यातून वेळ काढून त्यांनी खेळाची प्रॅक्टिस करणं त्या खेळाच्या स्पर्धा घेणं हे खूप अभिनंदनीय आहे त्यांच्यातले संतोष शेट्टी आणि रौनक शेट्टी या दोघांचं मी विशेष अभिनंदन करतो की त्यांनी ही सगळी मोठ बांधली आणि सगळ्यांना एकत्र आणलं खूप अभिनंदन खूप शुभेच्छा धन्यवाद नमस्ते मी संतोष शेट्टी पण समाज म्हणजे शेट्टी समाज पुण्यात मुख्यतः हॉटेल आहे जास्तीत जास्त तुम्ही ओळख वोल, ओळखले असेल आमचे वैशाली हॉटेल वगैरे तो मी त्यांचे अध्यक्ष आहे आम्हाला हे जो समाज आहे बंटर समाज जो शेट्टी समाज आहे हम उड़पी से मैंगलोर से या पुनः मुंबई में आया पचास साल हो गया और ये जो संगठन स्थापन करके पचास साल हो गया पचास साल का पचास साल का पहले हमारा जो एल्डर्स था या गुंडराज शेट्टी था जगन्नाथ शेट्टी वैशाली वटेल का मालक था ये सब मिलके समाज का हित दृष्टि से एक संगठन का स्थापन किया है वो संगठन एजुकेशन में और शैक्षणिक में या आरोग्य में या सांस्कृतिक इसमें बहुत अच्छा काम कर रहा था तो ऐसा ही आते आते अभी पाँच साल का पहले हमारे जैसे यंग लीडर्स जमा होके जो बंड्स जमा होके बानेर में एक एकड़ जगह में सिक्सटी थाउजेंड स्क्वायर फीट में हम बंटर भवन बनाया जगन्नाथ शेट्टी कल्चरल सेंटर आज बहुत फेमस है और उसमें हम अलग अलग सबको बाड़ा पे उसको रेंट रेंट आउट करते हैं ये जो ट्रस्ट का अंडर से और कुछ बाड़ा मिलता है और वो पैसा में अलग अलग सोशल वर्क काम करते हैं आज पचास साल एंड होने का तर, जो पचास साल हो गया 1975 से तो हम आम... आज एक अलग अलग कार्यक्रम का नियोजन किया है पहले हमने श्रीनिवास कल्याण उत्सव किया उसके बाद यक्षगान उसके बाद नाटक उसके बाद एजुकेशन के लिए 20-25 लाख रुपए दर हर वर्ष हमने देता है हॉस्पिटल में जो भी एडमिट हो गए हमारे समाज में हम या अदर समाज में भी लाख रुपए पहले देता है और उसके बाद जिसको घर नहीं है घर बांधने के लिए हम लोन के जैसा विदाउट इंटरेस्ट फ्री लोन देता है और अलग अलग तरह का जैसा कोरोना काल घट में हमने बीस पच्चीस लाख हर घर में किट पहुंचाया जैसा हमारा पंडरपुर का जो यात्रा आता है वो टाइम पे हम सब सेक्टर लोगों की तरफ से खाना लगा के सोशल काम करता है और जैसा नॉलेज के बारे में या अलग अलग जो नॉलेज देने का जो काम है हमारा समझ करते हैं अभी हमारे यंगस्टर में हमारा साउथ जोन नॉर्थ जोन और वेस्ट जोन ईस्ट जोन के चार जोन है लेडीज विंग है और विथ विंग है अभी हमारा मुख्य था ये पच्चीस तारीख को छब्बीस तारीख जनवरी को हमारा कार्यक्रम है हम इंटरेस्ट फ्री लोन देने वाला है जो स्टूडेंट सीखेंगे

बाकी का नर्स रहेगा उसको नवदुर्ग प्रशस्ति दिया जाता है हर साल हमारा भवन में ऐसा अभी जो जय शेट्टी को हमने सम्मान किया वो छत्रपति शिवाजी अवार्ड है कबड्डी में पूरा फैमिली उसका औरत बच्चे सब कबड्डी प्लेयर है आज सबको जिसको भी सम्मान किया कोई एग्रीकल्चरिस्ट है जो एग्रीकल्चर को बचाना चाहिए उस मुद्दे में भी हम सोचते हैं आगे जाके हम समाज का अलग अलग जो लोग है जिसको नीडी लोग है या जो अच्छा काम कर रहे हैं उन लोगों को सेवा करने का सत्कार करने का मौका है भाई दस साल से अभी इसका लीडिंग कर रहा है मेरा होटल है टैप्टो रोड में फिर भी समय निकल कर समाज के लिए हमने काम कर रहे हैं जो भी हमारा प्रार्थना है सबसे हमारा समाज का कि पहले हमारा पैर पहल से खड़ा होना चाहिए उसके बाद हर आदमी अपना दस तक का कम से कम समाज के लिए समय हो या पैसा हो या मॉरल सपोर्ट हो करना चाहिए आज चंद्रकांत दादाजी आके हमें शुभेच्छा दिया अभी छब्बीस तारीख को अलग अलग प्रमुख लोग आ रहे हैं हमारे लोग महाराष्ट्र में पुणे में धंधा करता है होटल का बिजनेस मुख्यता है लेकिन इधर का जगह का लोगों का साथ इधर का समाज का साथ बहुत अन्य संबंध से हम काम कर रहे हैं और हमारे होटल या इसका यशस्वी क्या है कि हम परिश्रम करते हैं हम एक हज़ार किलोमीटर से लंबा आया तो हम मौज मस्ती को नहीं आया कि इधर हम सुबह से शाम तक पूरा होटल का मोरी में हो या बाकी का काम हो वो सब करके यशस्वी होटल उद्यमी हम बन गए तो आप लोग सब हमारा